بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میرے پاکستانیوں، آج میں صرف آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں کشمیر کے اوپر۔ کشمیر کا سچویشن کیا ہے، اب تک ہم نے کیا کیا اور آگے ہم کیا کرنے جا رہے ہیں۔ بلکہ ہمارے مسئلے وہی ہیں جو کہ ہندوستان کے بھی ہیں۔ وہاں بھی بے روزگاری ہے، وہاں بھی مہنگائی ہے، وہاں بھی کلائمیٹ چینج، یعنی جو موسم کی جو گرم ہو رہا ہے دنیا میں، موسم کلائمیٹ چینج، اس کی وجہ سے ادھر بھی گلیشیئر پگھلتے جا رہے ہیں اور آگے ان کو بھی مسئلے آنے ہیں، ہمیں بھی وہ آنے ہیں۔ تو ہماری کوشش یہ تھی کہ سب سے دوستی کریں۔ تو افغانستان میں بھی ہم نے شروع کر دیا پروسیس اور پوری کوشش کی کہ پرامن یہ پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہو جائے، یہ جو ملٹری سولوشن سے ہٹ کے ایک پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہو جائے۔ اور اللہ کا شکر ہے کہ وہاں کافی تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں امن کی طرف۔ ہندوستان سے ہم نے آتے ساتھ ہی بات کی اور آپ سب کے سامنے میں نے کہا کہ دیکھیں، آپ ایک قدم لیں گے، ہم دو قدم آپ کی طرف آئیں گے، اور جو ہمارا ایک ہی مسئلہ ہے وہ کشمیر کا، وہ ہم ڈائیلاگ کے ذریعے حل کر لیں گے۔ لیکن شروع سے ہی ہمیں مسئلے آنے شروع ہو گئے کہ ہم جو بھی ڈائیلاگ کی بات کرتے تھے ہندوستان سے، تو وہ کوئی اور نئی بات شروع کر دیتے تھے اور پھر موقع ڈھونڈتے تھے کہ کسی نہ کسی طرح پاکستان کے اوپر کوئی الزام لگایا جائے دہشت گردی کا۔ ہم نے سمجھا الیکشن آ رہی ہے اور الیکشن بی جے پی کی اینٹی مسلم، اینٹی پاکستان، ان کی کیمپین الیکشن کی چلنی تھی، تو ہم پھر پیچھے ہٹ گئے۔ بیچ اس کے بعد پلوامہ ہو گیا۔ جب پلوامہ ہوا، میں آپ سب کے سامنے تب بھی کئی دفعہ قوم کو آگاہ کیا کہ ہوا کیا وہاں۔ وہ ایک کشمیری نوجوان، یہ ظلم جو ہو رہا ہے کشمیر میں، اس کی وجہ سے اس نے اپنے آپ کو ہیومن بم بنا کے اڑا دیا۔ اور بجائے ہندوستان نے اس کا جائزہ لیتی کہ یہ کیوں ہوا ہے، کیوں ایک نوجوان اس انتہا پہ جاتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کی پرواہ چھوڑ دیتا ہے اور اپنے آپ کو ایک بم بنا لیتا ہے، انہوں نے سیدھی ہمارے پر انگلی اٹھائی اور موقع ڈھونڈا کہ پھر پاکستان کو، جو دنیا کی نظر اٹھ جائے جو ظلم ہو رہا ہے کشمیر پہ، سارا بوجھ پاکستان پہ ڈالیں۔ پھر انہوں نے یہی کیا اور ہم نے پوری کوشش کی ان کو بتانے کے لیے کہ اگر کوئی آپ کے پاس ثبوت ہے تو ہم ایکشن لینے کے لیے تیار ہیں۔ پھر ہم آرام سے بیٹھ گئے، الیکشن کی انتظار کی۔ ہم نے سوچا جب الیکشن ہو جائے گا اس کے بعد ایک نیا سچویشن آ جائے گا ہندوستان میں، اور شاید ان کی گورنمنٹ پھر بات چیت پہ مان جائے۔ لیکن جب الیکشن ہوا تو ہم نے دیکھا کہ انہوں نے پوری کوشش کی کہ پاکستان کو بینک کرپٹ کیا جائے۔ تو انہوں نے فیٹف کے اندر پاکستان کو بلیک لسٹ کرنے کی کوشش کی۔ ہر ملک کو انہوں نے کوشش کی، لابی کی کہ پاکستان کو بلیک لسٹ کیا جائے۔ تب ہم نے سوچا کہ اب ہمیں کوئی ان سے بات چیت کرنی نہیں چاہیے، کیونکہ ہم نے ریئلائز کیا یہ کوئی اور ایجنڈے پہ ہیں۔ اور ابھی ہم یہ دیکھ ہی رہے تھے کہ یہ کیا آگے کرتے ہیں۔ اس کے بعد یہ 5 اگست آ گئی اور انہوں نے کشمیر کو انیکس کر لیا، یعنی کشمیر میں اپنی ایکسٹرا فوج بھجوا کے، اور فیصلہ یہ کیا کہ جناب اب کشمیر ہندوستان کا حصہ بن گیا۔ اس میں یہ انٹرنیشنل جو یونائیٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز تھی اس کے بھی خلاف گئے، اپنے آئین کے بھی خلاف گئے، اپنے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے فیصلوں کے بھی خلاف گئے۔ جو ان کے فاؤنڈنگ فادرز تھے، جس میں گاندھی اور نہرو تھے، نہرو نے جو وعدے کیے ہوئے تھے پرائم منسٹر نہرو نے کشمیر کے لوگوں سے، ان کے بھی خلاف گئے۔ ہندوستان کی جو سیکولر کانسٹیٹیوشن ہے، جو وہ اب تک کہتے آئے تھے کہ ہم سارے سب کا ہندوستان ہیں اور پاکستان بننا غلط تھا کیونکہ ہم یہاں سارے برابر کے شہری ہیں، انہوں نے اس کو بھی، سیکولرزم کو بھی ختم کر دیا۔ اور انہوں نے جو پیغام دیا 5 اگست کو، انہوں نے یہ کہا کہ جو ہندوستان ہے وہ صرف ہندوؤں کا ہے اور باقی سب سیکنڈ کلاس سٹیزن ہیں۔ یہ جو ان کا فلسفہ ہے، یہ جو آر ایس، جو بی جے پی کا، جو بی جے پی کی جو اصل آر ایس ایس، جو ان کی نظریاتی پارٹ ونگ ہے، جو آر ایس ایس ہے وہ 1925 میں بنی، بی جے پی تو ابھی بنی ہے،
नरेंद्र मोदी भी आरएसएस के लाइफ मेंबर रह चुके हैं, और आरएसएस ये वो पार्टी है, ये सबको, हम सबको पता होना चाहिए पाकिस्तान में, और हमें इसलिए पता होना चाहिए कि जब तक आपको ये ना पता हो कि आपका दुश्मन क्यों क्या कर रहा है, तो आप उसके रिएक्शन नहीं कर सकते। लिहाजा हमें समझना चाहिए कि सारा हो क्यों रहा है, क्यों हमारे से बात नहीं की, क्यों उन्होंने जो हमारे दोनों के एक ही तरह के मफादात हैं, जिस तरह मैंने शुरू में भी बात की, गुर्बत वगैरह वगैरह, क्यों उसके ऊपर बात नहीं की। तो इनकी एक कंसिस्टेंट पॉलिसी थी, और वो पॉलिसी एक इनके नज़रिए के मुताबिक है। नज़रिया आरएसएस का है, आरएसएस का ये नज़रिया था कि जो हिंदुस्तान है वो सिर्फ हिंदुओं का है। आरएसएस का ये नज़रिया था कि अब जो अंग्रेज़ों से आज़ादी मिल रही है, ये अब वक्त आ गया है हिंदू राज का। और इस नज़रिए के अंदर एक नफ़रत थी मुसलमानों से, और मुसलमानों से क्यों नफरत थी, क्योंकि ये आरएसएस ये समझती थी कि हिंदू एक अजीम कौम थी, और वो मुसलमानों ने कई सदियों से जो हुकूमत की उनकी वजह से वो अजीम नहीं बन सकी, और अब वक्त आ गया मुसलमानों को सबक सिखाने का। इसलिए वो हिटलर को और मुसोलिनी को, जो फैशिस्ट थे दूसरी जंग अजीम से पहले, उनको ये समझते थे कि बड़े अजीम लीडर, रोल मॉडल थे इनके। और आरएसएस के जो शुरू में लोग थे, जो इनके फाउंडिंग फादर्स थे, ये सारे ये फैशिस्ट आइडियोलॉजीज में मानते थे, रेसिस्ट आइडियोलॉजीज में मानते थे। और इन्होंने, इसी आइडियोलॉजी ने महात्मा गांधी को आज़ादी के बाद कत्ल किया, और यही आरएसएस थी जिसको दो तीन दफ़ा दहशतगर्द करके हिंदुस्तान की हुकूमतों ने साइडलाइन किया, यानी बैन किया। और यही आइडियोलॉजी थी जो कायदे आज़म ने देख के, जो हिंदू मुसलमान यूनिटी के एम्बेसडर बने हुए थे, उन्होंने इसी आइडियोलॉजी को देख के उन्होंने पाकिस्तानी मूवमेंट में शिरकत की, और उन्होंने तब मुसलमानों को बताते रहे कि ये आप अंग्रेज़ की गुलामी से हिंदुओं की गुलामी में जा रहे हैं, इसलिए आपको पाकिस्तान ज़रूरत है। जब प्राइम मिनिस्टर नेहरू गए इस दुनिया से, तो आहिस्ता आहिस्ता हिंदुस्तान में ये आइडियोलॉजी फैलती रही, और फिर इस आइडियोलॉजी ने बाबरी मस्जिद को तबाह किया, इस आइडियोलॉजी ने फिर गुजरात के अंदर मुसलमानों का कत्लेआम किया। ये वो आइडियोलॉजी है जो लोगों को पकड़ पकड़ के सड़कों के ऊपर मारती है, डंडों से मारते हैं, आरएसएस के वो लोग जो पिछले होम मिनिस्टर, जो बीजेपी के आने से पहले जो गवर्नमेंट थी हिंदुस्तान की, कांग्रेस की, उनके होम मिनिस्टर ने कहा कि आरएसएस के कैंप में दहशतगर्द पैदा हो रहे हैं, तैयार किए जा रहे हैं। ये वो दहशतगर्द हैं जो सड़कों पर जाके लोगों को मारते हैं, क्रिश्चियंस के ऊपर जो तशद्दुद किया उनके चर्चेस के ऊपर, ये वो आइडियोलॉजी है, और ये वो आइडियोलॉजी है जो आज हिंदुस्तान के ऊपर हुकूमत कर रही है। हमारे और आरएसएस के नज़रिए में क्या फ़र्क है? हमारा नज़रिया आता है कुरान से और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से। जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है वो मदीना की रियासत थी, और मदीना की रियासत के अंदर हमारे नबी ने सबके साथ मसाके मदीना साइन किया। उन्होंने सेंट कैथरीन्स चर्च के साथ एक जो कॉन्ट्रैक्ट साइन किया कि हमेशा क़यामत तक हम तुम्हारी इबादतगाहों को तहफ़ देंगे। हज़रत अली का वाक़िया, हज़रत अली रज़ियल्लाह ताला के मुकाम, उनका जो मुकाम था इस्लाम में, फिर खलीफा वक्त थे, एक अकलियती शहरी उनसे केस जीत जाता है, ये कोई आजकल की दुनिया में भी कोई तसव्वुर नहीं कर सकता। इस तरह का इस्लाम ने तहफ़्फ़ुज़ दिया था अपनी अकलियतों को, क्योंकि हमारी कुरान में, दीन में तो कोई ज़बरदस्ती है ही नहीं। अगर पाकिस्तानी नाइंसाफ़ी करता है अपनी अकलियतों से, हम अपने नज़रिए और अपने दीन के ख़िलाफ़ जाते हैं। लेकिन अगर आरएसएस और बीजेपी अकलियतों से जुल्म करती है, तो ये इनका नज़रिया है, ये है हमारे में और इनमें फ़र्क। नरेंद्र मोदी से बहुत बड़ी गलती हो गई, वो मैं आज आपको बताना चाहता हूँ, और मैं समझता हूँ, और इंशाल्लाह ये वक्त साबित करेगा कि ये कश्मीर के लोगों के लिए एक तारीखी मौका मिल गया है आज़ाद होने का, इनकी गलती की वजह से। और गलती हुई तकब्बुर में। दुनिया की तारीख उठा के देख लें, बड़े बड़े फिरौन आए दुनिया में, लेकिन जो तकब्बुर है वो उससे उन्होंने ऐसी गलतियाँ की कि उनकी तबाही आई। और तारीख है दुनिया की, जो दो बहुत बड़ी पावर्स थी, हिटलर की और उससे पहले नेपोलियन की,
दोनों इस तकबर के अंदर तबाह हो गए जब उन्होंने रूस को अटैक किया। तकबर की वजह से मेरे ख्याल में नरेंद्र मोदी ने तारीखी ब्लंडर किया है, हिस्टोरिकल ब्लंडर। ये अब दो चीज़ों पे ये इन्होंने मान रख के ये किया, एक कि ये इतना तशद्दुद करेंगे कश्मीरियों पे कि वो चुप करके बैठ जाएंगे और दुनिया कुछ नहीं कहेगी, और दूसरा इनका प्लान था कि पाकिस्तान को आज़ाद कश्मीर में ये कहेंगे कि जनाब ये आज़ाद कश्मीर से दहशतगर्द आ रहे हैं, इस्लामिक टेररिस्ट आ रहे हैं, ये जो इन्होंने वर्ड्स इस्तेमाल करते हैं दुनिया को अपने साथ मिलाने के लिए कि जो हमारा तो इस्लामी दहशतगर्दी है, इस्लामी दहशतगर्द आ रहे हैं और उसकी वजह से हम मजबूर हैं यहाँ करने के लिए, इनको दहशतगर्द मारने के लिए, अवाम नहीं दहशतगर्द मारने के लिए। और दूसरा हमें पूरी इंफॉर्मेशन मिल चुकी थी कि इन्होंने जिसको फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहते हैं कि इन्होंने आज़ाद कश्मीर में किसी तरह का, जिस तरह बालाकोट पे पुलवामा के बाद हमला किया था, इस तरह इन्होंने हमला करना था और दुनिया की नज़र कश्मीर से उठा के तो पाकिस्तान पर डाल दे रही थी। हमारी कामयाबी किधर हुई है? और अल्लाह का शुक्र है कि हम दो चीज़ों में कामयाब हो गए। एक, हमने एकदम इस इशू को इंटरनेशनलाइज कर दिया, हमने दुनिया के हेड्स जो हेड्स ऑफ स्टेट्स थे उनसे बात की, हमने उनकी एम्बसी से बात की फौरी तौर पे, हमने अपने जो बाहर पाकिस्तानी थे उनको हमने मैसेज दी, जो ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस थी उन्होंने डेमोन्स्ट्रेशंस की, और यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल ने पहली दफ़ा 1965 के बाद पहली दफ़ा उन्होंने कश्मीर के ऊपर सिक्योरिटी काउंसिल ने इजलास बुलाया, और इस इजलास के सिर्फ बुलाने से ये हुआ कि कश्मीर इंटरनेशनलाइज हो गया। वो एक इशू जो कोई दुनिया में बाहर बात करने के लिए नहीं तैयार था, दुनिया ने उसको एक समझा कि ये इंटरनेशनल डिस्प्यूट है। एक तो ये कामयाबी हो गई, एक आगाह कर दिया दुनिया के जिस तरह मैंने कहा हेड्स ऑफ स्टेट्स को, और तीसरी चीज़ इंटरनेशनल मीडिया को हमने बार बार बताया और इंटरनेशनल मीडिया ने भी इसको उठा लिया, तो इसकी वजह से कश्मीर इंटरनेशनलाइज हो गया। जो नरेंद्र मोदी की हुकूमत समझ रही थी नहीं होगा। दूसरी चीज़ क्या हुआ कि जो उनको उनका ख्याल था कि एक आज़ाद कश्मीर में कुछ मूवमेंट करके, कुछ अटैक करके और कहें कि जी यहाँ से दहशतगर्द आ रहे थे इसलिए हम सब कुछ कर रहे हैं, वो भी हमने फौरी तौर पे हमने सारी एम्बसीज़ को बताया, हमने सारी दुनिया को बताया कि ये करने जा रहे हैं, पहले से हमने आगाह कर दिया कि ये अब करेंगे। उसके अलावा हमारी फौज पूरी तरह तैयार हो गई, हमने अपनी फौज को कहा, हमें इंफॉर्मेशन मिल चुकी थी कि कुछ करने लगे हैं, हमारी फौज भी पूरी तरह तैयार हो गई, तो वो भी इनके लिए अब बड़ा मुश्किल होगा कि अब किसी किस्म का ऑपरेशन करें आज़ाद कश्मीर में, हालांकि हम पूरी तरह तैयार हैं। मैं पाकिस्तान मीडिया का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और उनको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ कि इस सारे 5 अगस्त के बाद जो जिस तरह का रोल आपने प्ले किया और जिस तरह आपने इस इशू को उठाया है और जिस तरह आपकी वजह से इंटरनेशनल मीडिया को भी समझ आई है कि ये जो आरएसएस की आइडियोलॉजी क्या है, और मैं ये चाहता हूँ कि आपका भी बहुत बड़ा रोल है अब कि ये जो आप कश्मीर के अंदर जो जुल्म और तशद्दुद हो रहा है, आपने ये जो हमारी अब तहरीक चलेगी और इंशाल्लाह ये चलेगी जब तक कश्मीर आज़ाद नहीं होता, आपने अपना रोल प्ले करना है। अब हमने करना क्या है, ये तो सिचुएशन अब है, आगे क्या करना है? मैं समझता हूँ कि पहले तो हम सब फैसला कर लें कि इस इशू के ऊपर अब सारी कौम ने कश्मीर के लोगों के साथ खड़ा होना है। वो बड़े मुश्किल में हैं और उनको पता होना चाहिए कि सारी कौम उनके साथ खड़ी है। इसके लिए क्या कदम उठाने हैं? सबसे पहले तो जिस तरह मैंने पहले कहा, मैं कश्मीर का अब एम्बेसडर बनूंगा दुनिया में, मैं कश्मीर का जो हालात हैं, जो पैगाम है, जो सिचुएशन है, वो मैं दुनिया में लेके जाऊंगा, दुनिया के मीडिया पे उठाऊंगा, जिन जिन हेड्स ऑफ स्टेट से अभी तक मेरी बात हो चुकी है उन सबको मैंने आगाह किया और आगे भी इंशाल्लाह जिन जिन से बात होगी मैं उनको सबको बताऊंगा कि कश्मीर में हो क्या रहा है और हमारा मुकाबला किससे हो रहा है। ये कोई आम हुकूमत नहीं है, ये एक ऐसी हुकूमत है जो कि एक ऐसे खौफनाक नज़रिए पे, आइडियोलॉजी पे चल रही है जिसने पहले दुनिया में बड़ी तबाही मचाई है। मैं इंशाल्लाह अपनी जो यूनाइटेड नेशंस की तकरीर है 27 तारीख को
न्यूयॉर्क के अंदर, उसमें पूरी दुनिया की कम्युनिटी को बताऊंगा, इसको पूरी तरह उठाऊंगा। उससे पहले जब न्यूयॉर्क में होंगे सारे लीडर से मिलूंगा, हम सबको बताएंगे। हम अपनी मुसलमान दुनिया में सारी जितने भी, अभी भी मैं बता चुका हूँ हेड्स ऑफ स्टेट्स को, जितने से भी बात हुई है, आगे भी बताऊंगा। मैं थोड़ा सा अपने अखबारों में पढ़ता हूँ कि लोग मायूस हो जाते हैं, जी देखें दुनिया मुसलमान मुल्क कुछ नहीं कर रहे। बिल्कुल आपको मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। अगर कई मुसलमान हुकूमतें इस वक्त मजबूरी की वजह से, तजारत की वजह से, अगर अभी नहीं भी हैं, आज अगर नहीं भी हैं, आगे हमारे साथ आ जाएंगी। मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है जब बोस्निया के अंदर मुसलमानों का कत्लेआम हुआ, तो शुरू में कोई भी उनके साथ नहीं था, डरते थे बात करते हुए कि जी हमें कोई बुनियाद परस्त ना कह दे, हमें इंतहा पसंद ना कह दे, कोई मुसलमान उनके साथ नहीं था। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे ही मीडिया ने बोस्निया में जो कत्लेआम हुए उसको उठाता गया, तो मजबूरी बन गई हुकूमतों की। और ये भी मैं आज आपको कह रहा हूँ कि इंशाल्लाह मैं जिम्मेदारी लेता हूँ, मैं इसको उठाऊंगा, हमारे सारे जितनी एम्बसीज हैं वो इसको उठाएंगी, जो इंशाल्लाह बाहर पाकिस्तानी हैं हमारे, जो कश्मीरी हैं, जो ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो सब उठाएंगी। हम सारे लीगल फोरम्स जो भी दुनिया में अवेलेबल हैं उसके अंदर उठाएंगे। ये हर फोरम के ऊपर इंशाल्लाह हम लोगों को बताएंगे कि 80 लाख कश्मीरियों से किस तरह का जुल्म हो रहा है। और जब जब मैं मगरबी मीडिया को जानता हूँ, जैसे जैसे ये चीज़ें निकलती आ रही हो और निकलती आ रही हैं, कभी मगरब के अंदर मीडिया में हिंदुस्तान की तनकीद नहीं हुई जो आज हो रही है। आज जो पाकिस्तान का और कश्मीर का मौकफ है, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि आज मगरब का मीडिया उसको उठा रहा है। और जो अब इंटरनेशनलाइज हो चुका है कश्मीर का ये सारा सिलसिला, इसकी वजह से आप उठाते जाएंगे आप, और सारी दुनिया अब इंतज़ार करेगी और हम दुनिया को बताते रहेंगे कि जैसे कर्फ्यू उठा वहाँ क्या हुआ है, क्या किस तरह के हालात है वहाँ। ये सारा मीडिया भी इंतज़ार करेगा और हम भी इंशाल्लाह, पाकिस्तान सारी दुनिया में इस चीज़ को उठाएगा। मैं जो अब जो सारा मकसद इसका आज की आपका खिताब का, वो ये है कि बहुत ज़रूरी है कि कश्मीर के साथ दुनिया खड़ी हो या ना हो, पाकिस्तान की आवाम खड़ी हो और पाकिस्तान की हुकूमत खड़ी हो। हम एक बन के कश्मीर को पैगाम दें, वो 80 लाख कश्मीरी जो इस वक्त कर्फ्यू के नीचे हैं, हम सारी कौम उनको पैगाम दें कि हम उनके साथ खड़े हैं। मैं ये चाहता हूँ कि हर हफ्ते हम एक इवेंट करेंगे जिधर सारी कौम निकलेगी उस इवेंट पे, हमारे स्कूल, हमारी यूनिवर्सिटीज़, हमारे ऑफिस में जो लोग जा रहे हैं, सारों ने एक आधे घंटे के लिए निकलना है हर हफ्ते। और वो मैं आपको बताता रहूँगा क्या इवेंट होगा। लेकिन इस जुमे को 12 से लेकर 12:30 तक मैं चाहता हूँ कि जिधर भी आप हैं, काम रोक के आधा घंटा आपने खड़े होना है पब्लिक के साथ, बताने के लिए कि हम कश्मीर के लोगों के साथ हैं। घरों में जो लोग हैं वो भी बाहर निकले अपने घरों के बाहर और बताएं कि आज हम कश्मीर के लोगों के साथ खड़े हैं, और ताकि उनके लोगों को पता चले कि हम उनके साथ खड़े हैं। उनको ज़रूरत है, कश्मीर के लोग जो आज देख रहे हैं वो हमारी तरफ देख रहे हैं, और हमने उनको बताना है कि जब तक इंशाल्लाह उनको आज़ादी नहीं मिलेगी, हम उनके साथ खड़े रहेंगे। और जब तक ये जो इजलास नहीं होता 27 सितंबर को न्यूयॉर्क में, उस इजलास तक हमने सब ने बाहर निकल के हफ्ते में एक दफ़ा, और वो मैं हम आपको हर हफ्ते बताएंगे हम क्या इवेंट करेंगे। इस हफ्ते को जुमे को 12 से 12:30 बजे तक सारी कौम निकलेगी, और इंशाल्लाह उसके बाद हफ्ते को बताएंगे कि अगला इवेंट क्या करेंगे। हमने जो यूनाइटेड नेशंस का 27 को इजलास है, उस तक हमने दुनिया को बताना है और कश्मीर के लोगों को बताना है कि दुनिया को बताना है कि कश्मीर के लोगों के ऊपर क्या जुल्म हो रहा है, और कश्मीर के लोगों को बताना है कि हम सारी कौम उनके साथ खड़ी है। और इंशाल्लाह जो मेरा ईमान है, ये वक्त साबित करेगा कि ये जो जो एक तकबर में आके हिंदुस्तान की हुकूमत ने किया, इंशाल्लाह ये वक्त साबित करेगा कि ये वो उन्होंने मौका दे दिया कि कश्मीर के लोगों को अब आज़ाद होने का, क्योंकि जो आखिरी पता था वो खेल दिया इन्होंने
इसके बाद अब हम और कुछ नहीं कर सकते, इसके बाद अब हम करेंगे और दुनिया करेगी। ये अब यूनाइटेड नेशंस के ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। इन्होंने वादा किया था कश्मीर के लोगों से कि उनको हक देंगे रेफरेंडम प्लेबिसाइट के जरिए फैसला करें कि वो हिंदुस्तान के साथ जाना चाहते हैं या पाकिस्तान के साथ। वो हक नहीं दिया गया उनको। अब जो जुल्म हो रहा है कश्मीर के ऊपर और जो जुल्म होने जा रहा है, ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी अब यूनाइटेड नेशंस की है कि क्या ये अब कमज़ोर की मदद करेंगे या नहीं। अब तक बदकिस्मती से यूनाइटेड नेशंस सिर्फ ताकतवर के साथ खड़ा होता है। जब ईस्ट टिमोर को रेफरेंडम दिया गया और वो आज़ाद हो गया इंडोनेशिया से मुसलमानों से, लेकिन क्या जब अब मुसलमानों की मेजॉरिटी जब वो अब देख रही है यूनाइटेड नेशंस जिन्होंने वादा किया हुआ उनके साथ, क्या आप उनके साथ खड़े होंगे? और मैं यूनाइटेड नेशंस को ये बताना चाहता हूँ कि 125 अरब मुसलमान आपकी तरफ देख रहे हैं। सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं देख रहा, सिर्फ कश्मीरी नहीं देख रहे, बल्कि वो लोग जो इंसानियत में बिलीव करते हैं दुनिया के अंदर, वो भी आपकी तरफ देख रहे हैं। 125 अरब मुसलमान देख रहे हैं कि क्या अब ये मुसलमानों के ऊपर जब जुल्म हो रहा है, क्या यूनाइटेड नेशंस उनकी मदद करेगी या नहीं? और क्या ये बड़े बड़े मुल्क सिर्फ अपनी मार्केट्स की तरफ ही देखते रहेंगे? और जिस तरह मुझे अजायम नज़र आ रहे हैं ये जो नरेंद्र मोदी की हुकूमत है, जो ये नज़रिए के ऊपर जा रहे हैं, ये अगर मसला जंग की तरफ चला गया तो याद रखें कि न्यूक्लियर हथियार हैं दोनों मुल्कों के पास, और जो न्यूक्लियर जंग है वो कोई भी नहीं जीतेगा। लेकिन ये नहीं कि यहाँ भी तबाही मचेगी, ये दुनिया के ऊपर इसके असर जाएंगे। इसलिए जिम्मेदारी आज आलमी कम्युनिटी के ऊपर है, बड़े बड़े जो सुपर पावर्स हैं, बड़े मुल्क हैं, उनके ऊपर है। और दुनिया आए हमारे साथ या ना आए, पाकिस्तान तो अब हर हद तक जाएगा, हर सतह पे आखिरी सांस तक उनके साथ जाएंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।